फैक्ट नंबर 1, 200 रुपए के नोट को बनाने में 2 रुपये 15 पैसे खर्च आता है, वहीं 10 रुपए के नोट को बनाने में 1 रुपये 1 पैसे का खर्च आता है। फैक्ट नंबर 2, दुनिया में सबसे महंगी करेंसी कुवैती दिनार है। एक कुवैती दिनार की कीमत 240 रुपए होती है। फैक्ट नंबर 3, दुनिया का सबसे लंबा एस्केलेटर सिस्टम हांगकांग में है। ये 135 मीटर ऊंचा और 800 मीटर लंबा है। फैक्ट नंबर 4, स्विट्जरलैंड में दुनिया की सबसे ज्यादा चॉकलेट खाई जाती है। यहाँ पर हर इंसान एक साल में तकरीबन 10 किलो चॉकलेट तक चॉकलेट खा जाता है। फैक्ट नंबर 5, दोस्तों 90% तक शिकार शेर नहीं करता बल्कि शेरनियां करती हैं। शेर राजा की तरह है, अपने झुंड की रक्षा घुसपैठियों से करता है।